गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बैक इन आवर ऑनलाइन क्लासेस। आई होप यू आर ऑल फाइन। टुडे वी विल स्टार्ट और चैप्टर नंबर 8, क्लास 5th, सब्जेक्ट साइंस। एंड टुडे आई विल स्टार्ट चैप्टर नंबर 8, फ्रॉम अ ड्रॉप टू द ओशियन। सो स्टूडेंट्स, इन दिस वीडियो, इन दिस चैप्टर we will read about the water, we will read about the water, source of water, water cycle, rain, snow, hail, formation of snow, hail, and water purifications. So totally we will read in this video, in this chapter, about the water. Okay, so students, you know, and as we know, planet Earth has been called the blue planet. Why do you think Earth is called the blue planet? Why do you think Earth is called the blue planet? Planet Earth has been called the blue planet due to the abundant water on its surface. Here on the earth, we take liquid water, granted after all our bodies, here on the earth we take liquid water for granted after all our bodies are mostly made up of water. However, liquid water is a rare commodity in our solar system. Liquid water covers most of surface of our planet, because liquid water covers मोस्ट ऑफ द सर्फेस ऑफ अवर प्लानट, क्योंकि जो लिक्विड वाटर है उसने हमारे सर्फेस को, हमारे प्लानट के सर्फेस को बहुत ज़्यादा कवर कर रखा है। एंड यू नो वॉट, हाउ वुड लाइफ ऑन अर्थ बी इफ इट इज़ नॉट वॉट इट इज वॉज नॉट अ ब्लू प्लानट? हाउ वुड बी लाइफ ऑन अर्थ बी इफ इट इज वॉज इट वॉज नॉट अ ब्लू प्लानट? With no water supply, all vegetation soon die. Of course, if it was not a blue planet, then with no water supply, all vegetation would soon die. And without water, clouds cease to formulate and precipitation would stop as a necessary consequence. Means the weather would be dictated almost entirely wind पैटर्न्स। तो इन शॉर्ट मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर पानी नहीं हो अर्थ पर, अर्थ की सरफेस पर पानी नहीं हो, तो हमें किन किन सिचुएशंस का फेस करना पड़ सकता है, या अर्थ का जो इम्पॉर्टेंस है वो क्या हो सकता है। हम अर्थ को इसलिए ब्लू प्लैनेट कहते हैं बिकॉज मोस्ट पार्ट ऑफ अर्थ इज़ कवर्ड विथ वाटर। हैंस व्हेन वी लुक एट इट From space, it appears blue in color. Let's start the chapter. Yes, from a drop to the ocean. यानी हम यहाँ पर एक drop से ocean तक के बारे में पढ़ेंगे. In short, we will read totally about the water. Earth is often referred to as the blue planet, as you know. Observe figure 1 and answer the following question. Why do you think Earth is called the blue planet? How we can say that Earth is called the blue planet? हम कैसे कह सकते हैं, हमें क्यों लगता है कि अर्थ को ब्लू प्लानट कहा जाता है? I'm repeating. Most part of the earth is covered by water. Hence, when we look at it from space, it appears blue in color. And Earth has been called the blue planet due to the abundant water on its surface. And here on the Earth, we take liquid water for granted. After all, our bodies are mostly made up of water. However, liquid water is a rare commodity in our solar system. So a most part of the earth is covered by water. Hence we when we look at it from space, it appears blue in color. तो इसलिए हम कह सकते हैं, या हम सोच सकते हैं कि जो अर्थ है हम उसको क्या कह सकते हैं,
ब्लू प्लैनेट कह सकते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ वुड लाइफ ऑन द अर्थ बी इफ इट वॉज नॉट अ ब्लू प्लैनेट विद नो वाटर सप्लाई ऑल वेजिटेशन वुड सून डाई एंड विद विदाउट वाटर क्लाउड सीज टू फॉर्मुलेट एंड प्रेसिपिटेशन वुड स्टॉप एज नेसेसरी कॉन्सिक्वेंसेज मीन्स द वेदर वुड बी डिक्टेटेड ऑलमोस्ट मतलब सब कुछ ख़त्म होने जैसा हो जाए अगर ब्लू प्लैनेट नहीं हो तो. क्योंकि वी कांट सर्वाइव विदाउट वाटर वी कांट सर्वाइव. आफ्टर दिस यस अर्थ इज कॉल्ड द ब्लू प्लैनेट बिकॉज 3/4 ऑफ इट इज कवर्ड विद वाटर. मतलब हमारा जो अर्थ है उसका जो 3/4 ये 3/4 है किससे कवर है बिकॉज 3/4 ऑफ इट इज कवर्ड विद वाटर. ये जो 3/4 एरिया है ये 3/4 एरिया अर्थ का किससे कवर है ये वाटर से कवर है. एंड वाटर इज प्रेजेंट इन लेक्स रिवर्स स्ट्रीम्स एंड इन द फॉर्म ऑफ आइस ऑन माउंटेन्स. मीन्स अर्थ इज कॉल्ड द ब्लू प्लैनेट बिकॉज 3/4 ऑफ इट इज कवर्ड विद वाटर. क्योंकि 3/4 एरिया जो है वाटर का वो अर्थ से कवर्ड है. वाटर जो है कहाँ प्रेजेंट होता है कहाँ कहाँ से हमें मिलता है वाटर के क्या क्या सोर्सेज हैं. वाटर के सोर्सेज हैं वाटर इज प्रेजेंट इन लेक्स रिवर्स स्ट्रीम्स एंड इन द फॉर्म ऑफ आइस ऑन माउंटेन्स. इट इज़ ऑल्सो फाउंड अंडर द ग्राउंड. आपको पता है ये बात कि ये कहाँ भी मिलता है ये ग्राउंड में भी मिलता है यानी ग्राउंड वाटर भी मिलता है. इज़ कॉल्ड ग्राउंड वाटर. तो इसे क्या कहा जाता है जो वाटर ग्राउंड से मिलता है उसे क्या कहा जाता है जो वाटर ग्राउंड से मिलता है उसे ग्राउंड वाटर कहा जाता है. ऑल लिविंग थिंग्स नीड टू वाटर सर्वाइव एज आई टेल यू एंड एज आई टॉट यू. मैं आपको बता रही हूँ ऑल लिविंग थिंग्स नीड्स वाटर टू सर्वाइव वी कांट लिव विदाउट वाटर. हाउएवर वन ओनली हाउएवर ओनली सम वाटर इज यूजबल फॉर लिविंग थिंग्स. हाँ लेकिन अगर हम लिविंग थिंग्स की बात करते हैं तो देखिए इट इज़ ट्रू एंड इट इज़ ट्रू दैट वी कांट लिव विदाउट वाटर बट ओनली सम वाटर इज़ यूजबल फॉर लिविंग थिंग. ऐसा नहीं है कि हर जो वाटर का सोर्स है हम उससे लिविंग थिंग्स को के लिए या लिविंग थिंग्स की वाटर की नीड्स पूरी करने के लिए हम वहाँ से वाटर ले सकते हैं. बिकॉज नॉट ऑल द वाटर प्योरीफाई एंड क्लीन. हमें नहीं पता कि वो वाटर का जो सोर्सेज है उसमें वाटर कैसा है. दैट्स व्हाई ओनली सम वाटर इज यूजेबल फॉर लिविंग थिंग. लेट अस लर्न अबाउट द डिफरेंट सोर्सेज ऑफ वाटर. इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पर डिफरेंट सोर्सेज पढ़ते हैं वाटर के एंड हाउ इट इज़ अवेलेबल फॉर यूज़. और हम ये पढ़ते हैं कि ये हमारे लिए किस तरह से क्या है अवेलेबल है. सो सोर्स ऑफ वाटर द वाटर वी ड्रिंक इज कॉल्ड फ्रेश वाटर. अब देखिए यहाँ पे कुछ डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वाटर के सोर्सेज हैं. इन्हें ध्यान से पढ़िए क्योंकि आई एम सेइंग अगेन only some water is usable for living thing. That the water we drink is called fresh water. We also use fresh water for cooking, cleaning and bathing. यानी वो water जो पीने लायक है जो पीने के capable है वो पानी कौन सा होता है वो water होता है fresh water. और fresh water को हम cooking के काम में भी ले सकते हैं cleaning और bathing के काम में हमें फ्रेश वाटर की नीड होती है. सो वाटर फाउंड इन द सीज एंड ओशियन कंटेन्स सॉल्ट. अब देखिए वो वाटर जो कि कहाँ मिलता है जो सीज में मिलता है ओशियन में मिलता है तो वो वाटर क्या होता है वो वाटर सॉल्टी होता है खारा होता है. कौन सा होता है वो वाटर हम ना तो कुकिंग के काम में ले सकते हैं और ना ही
बाथिंग के काम में ले सकते हैं और ना ही क्लीनिंग के काम में ले सकते हैं, क्योंकि हमें तो फ्रेश वाटर चाहिए कुकिंग के लिए, क्लीनिंग के लिए, ड्रिंकिंग के लिए. सो वाटर फाउंड इन द सीज एंड ओशियंस कंटेन सॉल्ट, यानी वो वाटर जो कि कहाँ से मिल रहा है, सीज समुद्र और ओशियन से मिल रहा है, वो वाटर कैसा है, वो वाटर सॉल्टी है. इट इज़ कॉमनली कॉल्ड सॉल्ट वाटर, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, इसलिए इसको सॉल्ट वाटर कहा जाता है. इट कांट बी यूज फॉर डिफरेंट पर्पजेज लाइक फ्रेश वाटर, और ये क्या नहीं हो सकता, डिफरेंट पर्पजेज के लिए यूज़ में नहीं ले सकते. डिफरेंट पर्पजेज मीनिंग जैसे कुकिंग हुआ, ड्रिंकिंग हुआ, तो इसके लिए हमें कौन सी वाटर की नीड है, इसके लिए तो हमें फ्रेश वाटर की ही नीड होती है भाई, फ्रेश वाटर ही चाहिए ना. सॉल्ट वाटर हम क्लीनिंग के लिए ले सकते हैं एक बार सोच के, बट कुकिंग और बाथिंग के लिए कैसे सॉल्ट वाटर लें, हमारा कुकिंग के लिए तो ले ही नहीं सकते, ड्रिंकिंग के लिए ले ही नहीं सकते, सोच ही नहीं सकते हैं हम. तो वी नीड टू कुकिंग, बाथिंग, क्लीनिंग, ड्रिंकिंग फ्रेश वाटर. सो मैनी प्लांट्स Many plants and animals live in fresh water as well as in salt water. देखिए अब यहाँ तो क्या ह्यूमन बींग्स की बात थी, अब यहाँ हम आते हैं लिविंग थिंग्स में, प्लांट्स में. तो देखिए कुछ प्लांट्स जो कि कहाँ ग्रो होते हैं, वो प्लांट्स जो कि फ्रेश वाटर में ग्रो होते हैं, और कुछ प्लांट्स जैसे फ्रेश वाटर में ग्रो होते हैं उसी तरह से सॉल्ट वाटर में भी ग्रो होते हैं. मतलब ऐसा नहीं है कि वो उनके वहाँ ग्रो होने की कोई मजबूरी है, वो एडप्टेड होते हैं, उनमें वहाँ ग्रो होने के लिए एडप्टेशंस होती हैं. फॉर एग्जांपल अगर कोई प्लांट है जो कि फ्रेश वाटर में ग्रो हो रहा है, तो ऐसा नहीं है कि वो सॉल्ट वाटर में ग्रो होता है और उसे फ्रेश वाटर में ग्रो होना पड़ रहा है. ऐसा इसलिए है क्योंकि वो फ्रेश वाटर के लिए एडप्टेड है, वो फ्रेश वाटर में के लिए एडप्टेड है. इसी तरह से कुछ प्लांट्स सॉल्ट वाटर में भी ग्रो होते हैं. हाउएवर मोस्ट लिविंग थिंग्स इंक्लूडिंग ह्यूमंस रिक्वायर फ्रेश वाटर सोर्सेज, और फ्रेश वाटर आर रिवर्स, लेक्स, स्ट्रीम्स, पॉन्ड्स एंड ग्राउंड वाटर. इसलिए अगर हम सभी लिविंग थिंग्स की बात करते हैं, तो सभी जो लिविंग थिंग्स हैं उन सभी लिविंग थिंग्स की अगर हम बात करते हैं, तो सभी को क्या किसकी ज़रूरत होती है, फ्रेश वाटर की ज़रूरत होती है. Including humans require fresh water. अब देखें fresh water के sources क्या क्या हैं, fresh water के sources हैं rivers, lakes, streams, ponds and ग्राउंड वाटर. यू कैन सी yes. Fresh water in many of these sources is frozen as ice. यानी fresh water जो है वो क्या है, freeze हो जाता है ice में. Hence there is very little fresh water on the earth. इसलिए क्या होता है कि जो earth है, earth पे क्या होता है, fresh water बहुत ही कम मात्रा में होता है. That is available for the living thing to use. जो कि living thing को अपनी ज़रूरतों को पूरी करने के लिए, living water को अपनी water की needs को complete करने के लिए fresh water को ही use में लेना पड़ता है. And now, yes. Let us now learn how water is constantly available on the earth. तो अब हम ये कह सकते हैं कि water किस तरह से earth पर available है. देखिए water cycle. Most fresh water on earth is refilled by rain. जो fresh water होता है earth पर कैसे refilled होता है, rain के through. It also seeps into the soil and collects as ground water. मतलब क्या होता है, जो रेन वाटर होता है उसको सॉइल रिसती है, जैसे सीपिंग ऑफ वाटर यानी पानी का रिसना, तो और उसे क्या कहते हैं हम, उसे ही हम ग्राउंड वाटर कहते हैं. सो स्नो एनो द फॉर्म ऑफ फ्रेश वाटर
usually settle on mountain tops and other places where it falls. यानी स्नो और बहुत सारी फ्रेश वाटर की अनदर फॉर्म्स जो कि कहाँ सेटल्स होती हैं, माउंटेन टॉप्स पे, और माउंटेन टॉप्स पे सेटल होती हैं. सो ड्यूरिंग समर द स्नो मेल्ट्स एंड फिल्स वाटर बॉडीज सच एज लेक्स एंड रिवर्स. देखिए क्या होता है, जैसे ही समर सीजन आता है तो समर सीजन में ये जो स्नो होता है ये मेल्ट होता है, और ये मेल्ट होकर वाटर बॉडीज़ में क्या करता है, वाटर बॉडीज लाइक लेक्स रिवर्स इसमें फ्लो करता है. So the process by which rainwater collects in water bodies as groundwater is called collection. यानी वो process जिससे जो rain water है वो collect होता है water bodies में किसकी तरह, किसके रूप में, as a groundwater, उसे हम बोलते हैं collection. This water is then directed to a house for use. So how we can say that this water is then directed to our house for our use. इसलिए हम कह सकते हैं कि ये जो water है इसको हम directly क्या ले सकते हैं, हमारे घर पे जो water supply होता है directly हम उसको use में ले सकते हैं. So in summer here is a activity at point 2. Students, take out the book, open page number 19. Here is a question related to the basic knowledge. In summer, the water level in lakes and ponds reduce why? Summer में water level का lakes और ponds का जो water level होता है वो reduce क्यों होता है? It is very interesting question and it is very easy. Don't be confused. I'm repeating this question. In summer, the water level in lakes and ponds reduces. Why? क्यों reduce होता है water level जो है summer season में ponds का और lakes का, क्यों reduce होता है, क्यों कम होता है, सोचिए क्यों कम होता है. After this, as we have learned earlier, as we have learned earlier, water has the ability to exist around us in different states. जिस तरह से हमने पढ़ा है आगे कि जो water है उसमें exist करने की, different state को exist करने की ability होती है, like solid, liquid, gas, जो कि हम इससे पहले वाले chapter में पढ़ चुके हैं इन स्टेट्स के बारे में. सो दिस प्रॉपर्टी ऑफ वाटर इज़ यूजफुल इन इट्स कलेक्शन. यस, इसलिए जो वाटर है ये यूनिवर्सल कहलाता है. इसलिए वाटर की ये जो प्रॉपर्टी है क्या करती है, उसको कलेक्शन करने में उसकी हेल्प करती है. तो ये क्या है हमारा, ये हमारा वाटर साइकिल है. देखिए, वी शुड टू नो अबाउट द वाटर, हाउ वी कैन सेव द वाटर. वी शुड टू नो अबाउट द इम्पॉर्टेंस ऑफ द वाटर, कि हम किस तरह से वाटर को सेव कर सकते हैं, हम किस तरह से वाटर को बचा सकते हैं. क्योंकि हमारी अर्थ पे जो वाटर है, एज वी नो कि वाटर 3/4 है, लेकिन क्या हमें इसको वेस्ट करना चाहिए अगर ये 3/4 है तो? इसलिए हमें कोशिश करते रहना चाहिए कि हमें जो वाटर है उसको सेव करना चाहिए. इवन हमें क्या करना चाहिए, वी शुड टू ड्रिंक बॉयल एंड प्योरीफाई वाटर फॉर आवर गुड हेल्थ. हमें क्या करना चाहिए, प्योरीफाई वाटर ड्रिंक करना चाहिए हमारी अच्छी हेल्थ के लिए, जिससे बहुत सारे डिजीज से हम क्या कर सकते हैं, बच सकते हैं. सो स्टूडेंट्स, प्लीज़ लिसनिंग माई वीडियो केयरफुली, एंड आई विल आस्क some question related to this video in doubt class. So please read carefully and listen carefully. आपको कोई भी problem हुआ करे किसी भी video से, किसी भी point से related, then you can ask me in doubt class. तो आप पूछ लिया करें. After this we will continue in our next class. Thank you.